वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। दिमाग खराब हो जाएगा। मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। तो क्या हालचाल है आप सबके। अभी भाई साहब रेडी शेडी हो गए हैं। आपका भाई बिल्कुल पप्पू बच्चा बन गया। अभी हम जा रहे हैं एक बाहर शॉप है, जॉब वगैरह का कुछ इंटरव्यू के लिए बुलाया हुआ था, तो वो पता करेंगे। सामने मैं शीशे में देख रहा हूँ कि मैंने कैमरा सही पकड़ा हुआ है कि नहीं। तो अभी निकलते हैं, फिर चार्जर वगैरह पकड़ते हैं और नीचे चलते हैं। फिर नीचे देख चलो जी। तो ये कबाब है, चटनी है, नान अभी वो वहाँ से लाएंगे और फिर खा के ना फिर चलते हैं मॉल में। मॉल वहाँ पे चलते हैं, फिर निकल के मिलते हैं। A few moments later. वो ना सीवी का मसला बना है, जो है ना सीवी बनवानी है। अब मेरे पास बाइक भी नहीं है और मैं ना यहाँ पर ना चल रहा हूँ, मेरे पास बाइक भी नहीं है। तो पहले सीवी का कुछ करते हैं, फिर आते हैं, फिर चक्कर लगाते हैं। ये एंज एक मन शक त्रुट्टो है इत्थे लगा होना। चलो कोई नहीं लाया, चल फड़ ले यार, इन वेल्ड करा ले। खोल दरवाजा, केड़ी मोटरसाइकिल पे जाना है उसते। चलो जी निकलते हैं गाइस, बाय। चार चलिए निकलिए है। चलो जी गाइस, बाइक स्टार्ट करते हैं और भाई चलते हैं। उनकी लेनी है को अभी बहुत कुछ लेना है तुमने। ठीक है चलो जी। बड़ी साहब को सलाम ले दी जाइए। हाल है यार, शाह कुल्फी नहीं खा रहे यार। मेरा मूड नहीं है ना, अभी आप नहीं खाओगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाह। ये वैगनार ऑटो है, पहली बार वेखी वैगनार भी ऑटो होंगी, नवी है ना, तां वास्ते सही है, जान दो। सिविक का ज़्यादा सामान है ये देखिए। ये गाड़ी में लगवाने वाले वो रिम, ओए होए बाबा क्या बात, वो लगते हैं रिम भाई, क्या बात है, बहुत मज़े की चीज़ें हैं। दूजी नूडल चक ऐसे ही केड़ा पाए केड़ा पाए दूजा सादा लमन पे 309 ਦਾ ਪੈ ਗਿਆ ਦੂਜਾ ਪਾ ਦਾਂ ਬਾਕੀ ਪਾ ਹਾਈ ਓਕਟੇਨ ਕਿਹੜਾ ਹਾਈ ਓਕਟੇਨ ਪਰਲਾ ਹੀ ਨਾ ਮੈਂ ਦੂਸਰਾ ਪਾ चल यार खलो हो जा। अरे शीशे क्यों नहीं खुल रहे। आए, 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 आए। उसने ना दूसरा डालना था और उसने जो है ना क्या सिस्टम पार देंगे। कहते हैं नॉर्मल मतलब डाल दिया है, और हाई एक्टेन जो था ना वो डलवाना था हमने। अब वो दूसरा डाल रहा है, अब देखते हैं कौन सा डालता है। वो बेचारा कंफ्यूज हो गया, डर के वीडियो बना रहे हैं ना। क्या वो चैनल का बताता हूँ। अभी मैंने स्टार्ट किया है, अभी मुझे न्यू फैन मिल गए हैं ना। ये चैनल है मेरा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। आज के व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। शाह साहब बाय बाय कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखा। अल्लाह हाफिज़।